होली कब है होली का इंतजार खत्म हुआ और आखिर होली आ ही गई। हमसे अधिक होली का इंतजार जिस कौम को रहता है वो है लेली गैंग, यानी लेफ्ट लिबरल गैंग। पर देखा जाए ना तो ये गैंग लेफ्ट की है ना लिबरल की, खैर वो अलग मुद्दा है। लेकिन होली इनकी फेवरेट इसलिए है क्योंकि जो प्रोपेगेंडा का रंग ये होली में लगाते हैं वो इतना पक्का रहता है कि महीनों तक नहीं उतरता। आज मुद्दा ये है कि इस बार ये गैंग किस राजनीतिक पार्टी की पिचकारी से पानी उड़ा रही है। नमस्कार, मैं अभिषेक, आप देख रहे हैं द पैम्फलेट। दोस्तों, सबसे पहले मेरी मुलाकात पागलिका घोष जी से हुई। मुलाकात में वे कहती हैं कि अभिषेक बाबू, साल में हिंदुओं के दो ही तो त्योहार आते हैं, होली और दिवाली, जिन पर हमें हिंदुओं को उनकी औकात याद दिलानी होती थी, लेकिन अब वो भी नहीं हो पा रहा है। ना कोई साथी पानी बचाने का ज्ञान दे रहा है और ना कोई रंग से कुत्तों के डरने की बात कर रहा है। अब कुत्तों के प्रति पागलिका जी की चिंता देखकर मुझे खासदीप जी के बारे में सोचकर अच्छा लगा कि चलो कोई तो है जो दूसरे मुल्क के कुत्तों के बारे में भी सोच रहा है। खैर, मैं पागलिका जी से बुरा ना मानो होली है कहकर विदा लेकर आगे ही बढ़ा था कि तभी सामने से जेएनयू के कुछ छात्र छात्राएं बचाओ बचाओ कहकर दौड़ रहे थे। उनके शरीर पर अजीब सा द्रव देखकर कौतूहल तो हुआ कि मार्केट में रंग का कौन सा नया प्रोडक्ट आया है। लेकिन तभी नाम न छापने की शर्त पर मंजू ने बताया कि कुछ लोगों ने उन पर वीर्य से भरा हुआ गुब्बारा मार दिया है। अब इस वीर्य गाथा को सुनते ही वहां ट्विटर वीर जमा हुए और ढपली बजाकर ऐलान किया गया कि गली गली में घोषणा की जाए, नुक्कड़ नाटकों से सूचित किया जाए, दीवारों पर लिखा जाए कि होली हुड़दंगियों का त्योहार है और इस त्योहार में हिंदू वीर्य के गुब्बारे लड़कियों पर फेंकते हैं। क्रांति के बीच जब मैंने मंजू से उसकी आप बीती जाननी चाहिए तो मंजू ने बताया कि कमरे में उनके सहपाठी मित्र उम्र खालिद आए और उन्होंने आज़ादी के नारों के बीच चुपके से स्वयं को आज़ाद कर लिया। बाद में किसी कामरेड साथी ने कपड़ों पर लगे पदार्थ के बारे में पूछा तो मैंने बताया कि गुब्बारा फट गया था, लेकिन कैंपस की भीड़ पत्तों की सुगंध में इतनी शराबोर थी कि खबर फैल गई कि वीर्य का गुब्बारा फूट गया है। अब जैसे तैसे इस कार्यक्रम से निकला तो सामने सड़क पर आफरा जी टकरा गई। बिना फोटोशॉप के टकराना इसलिए भी हुआ क्योंकि सड़क पर जगह भी कम थी। असल में वे वहां दो चार बच्चों के साथ मिलकर रंग लगाने की कोई नई स्ट्रेटेजी बना रही थी। बाद में ट्विटर ट्रेंड से पता चला कि उन्होंने बच्चों की फोटो का इस्तेमाल कर लिखा है कि नरेंद्र मोदी के राज में रमजान पाक महीने में हिंदू गुंडों की भीड़ मुस्लिम बच्चों को भी नहीं बख्श रही है। ऐसे भारत को होली की पुरखुलूस मुबारकबाद। जी हाँ, पुरखुलूस मुबारकबाद। मैंने भी उन्हें ईद की राम राम करते हुए अग्रिम शुभकामनाएं दी और आगे जोगेंद्र यादव जी के होली मिलन समारोह में जा पहुंचा। दोस्तों, दिल्ली में उनके घर को चारों तरफ नकली पेड़ पौधे आर्टिफिशियल पत्तियों से ढका हुआ था। मैंने सोचा सलीम मियां होली पर क्रिसमस की तैयारियां क्यों कर रहे हैं? कहीं उनके द्वारा तैयार की जा रही सियासी पिच पर बार बार उनके बल्लेबाज ढेर हो रहे हैं तो इससे कहीं उन्हें कोई सदमा तो नहीं लगा है? बाद में उनके नौकर अभिचंदन सीकरी ने बताया कि साहब अर्बन नक्सल बनकर अब थक गए, इसलिए सुकमा या दंतेवाड़ा तो जा नहीं सकते, इसलिए जंगल वाला फील घर पर लाने के लिए ये सब कुछ किया है। अब मैं अंदर गया तो फिजाओं में हम फेंकेंगे लाजिम है हम भी फेंकेंगे की आवाज चारों तरफ सुनाई दे रही थी। वहीं भांग की टेबल पर जोगेंद्र जी भी बैठे हुए थे। ठंडाई में मीठा कम होने पर उनकी आवाज का इस्तेमाल किया जा रहा था, लेकिन उनके कुछ साथियों को डर था कि इस चक्कर में ठंडाई कहीं जहरीली ना हो जाए। अब वहीं कोने में गरीबों का एक नेता स्कॉच की बोतल लेकर जमीन पर पड़ा हुआ था और रो रहा था। जमीन से जुड़े इस नेता की पहचान करने में लाल साफे की मदद ली गई और पता चला कि ये बिहार वाले मनोज बाबू हैं। जी हाँ, रोने का कारण किसी ने बताया कि मनोज बाबू पर किसी ने पक्का रंग लगा दिया है और वो उसे धो भी नहीं सकते हैं क्योंकि जिस कुएं से पानी निकालना है वो कुआं ठाकुर का, उसका पानी भी ठाकुर का। अब मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने बताया कि बिहार में चुनाव आ रहे हैं और लालू यादव के जंगल राज को डिफेंड करने के लिए इस बार उन्हें कोई कविता या शायरी नहीं मिल पा रही है, इसलिए वे दुखी हैं। खैर, इन सभी कार्यक्रमों से निपटने के बाद मैंने सभी से बुरा न मानो होली है कहकर विदा ली और फिर दिवाली पर मिलने का वादा किया। आप सभी भी अच्छे से होली मनाएं, खूब पानी उड़ाएं और हाँ, गुब्बारे मारना न भूलें। हैप्पी होली।